ये लोग चढ़ रहे हैं ऐसे। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। आई होप आप सब बढ़िया होंगे। मैं बढ़िया हूँ। फिलहाल अभी सो के उठे हैं और रीवा का सबसे बड़ा वाटरफॉल की हो रही तैयारी। तो मैं अभी कपड़े वपड़े चेंज करूँगा, नहाऊंगा तो है नहीं क्योंकि उधर ही पे एक है चचाई वाटरफॉल, उधर हम लोग जाएंगे तो नहाएंगे। फिलहाल अभी नितिन तालाब साइड है और संदीप भी तालाब साइड है। तो आ जाए वो लोग, फिर फटाफट निकलते हैं। जब तक ब्लॉग को आप पूरा देखना, ठीक है ना? ब्लॉग को एंड तक देखना और जो नए लोगों को सब्सक्राइब कर लेना। और इंस्टा और यूट्यूब पे मस्त वाली वीडियो आ रही है आप लोग के लिए, तो उसको जाके लाइक कमेंट कर देना। तो मिलते हैं फटाफट। अपन पहले चलने की तैयारी करते फिर मिलते हैं गाइस आपको। सो गाइस, कैसे हैं आप लोग? हमारे गाँव की नहर, और ये है हमारे गाँव की नहर। यहाँ हम लोग तैरते थे पहले, तैरते हैं पहले पहले मतलब तैरते थे। अभी तो फिलहाल बारिश का पानी भी भरा है। बाकी इधर देखो, ये पूरे में धान लगी है, मतलब कि चावल। तो कल रात में इतनी बारिश हुई और मेरा फ़ोन भी नहीं चार्ज था कि मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दे सकूं। बाकी मज़ा तो आ गया था कल। वीडियो एडिट की, पूरी एडिट हो गई है, लेकिन कैपकट में प्रो मांग रहा तो अभी डाउनलोड भी नहीं हो रही। तो जैसे तैसे हम डाउनलोड कर लेंगे। बाकी अभी एक जो आपको कल बताया था कि हम जा रहे हैं वाटरफॉल, तो फिलहाल उसी की तैयारी में अभी हम लोग पैदल पैदल इधर घूम रहे हैं। बाकी वाटरफॉल निकलेंगे थोड़ी देर बाद। हम तीनों ही जा रहे हैं, एक मैं, दूसरा ये, तीसरा ये। सो है गाइस, तो अभी हम निकल रहे हैं वाटरफॉल, मतलब बन रही है पूर्वा वाटरफॉल। उसके बाद फिर चचाई कूड़ा, फिर क्यूटी अलग पड़ जाएगा क्या? क्यूटी बहुत दूर है, तो ऐसे मत बोला कर किसी को, मतलब बात दे के अपन फिर नहीं गए तो क्या है कि जो अपना कंटेंट है ना, वो जहाँ अपन जा रहे हैं वहीं तक सीमित रखना है। जहाँ नहीं जाएंगे वहाँ नहीं बताना है किसी को कि यहाँ जाएंगे। मतलब क्यूटी दूर है। बाकी पूर्वा फॉल और चचाई कूड़ा तो जाएंगे और आप लोग को दिखाऊंगा रीवा का सबसे बड़ा वाटरफॉल है। तो फिलहाल अभी 2 दिन दोस्त और आ रहे हैं, उनका भी इंतजार कर ले, फिर निकलते हैं अपन फटाफट। की बारिश का मौसम तो लग रहा है, दोस्त लोग आ जाए अपने, फिर उसके बाद निकलते हैं गाइस। पता नहीं मतलब कितने लोग हैं, अभी तो अपन 2 हैं और 3 उधर 5 है, पता नहीं अभी 5-6 लोग और हों। तो अभी कुछ आइडिया नहीं कितने लोग हैं, कितने का ग्रुप है। फिलहाल अभी तो हम 2 ही 3 है, 1 2 और नितिन दूसरी गाड़ी में 3। सागर आ जाए, सागर फिर बोलते हैं, सागर और हर्ष से बोलते हैं रेस लगाने का। भगा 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 भगा। मजा तो आ रही है यार, भरपूर मजा आ रही है। दिखा दीजिए सब। हाँ गुड, ये है धर्मा जी, तो पीछे है शर्मा जी। अब हम लोग जा रहे हैं। हमारे ड्राइव कर रहा है इसलिए बोल नहीं पा रहा है कुछ। अरे रेस भी नहीं लगा सकते यार, अब तो बारिश हो गई, इसका टायर भी बहुत गंदा फिसलता है, पता है एमटी का, इसलिए अपन रेस भी नहीं लगा सकते। पता चले कोई इधर उधर पड़ा है। तो अभी हॉस्पिटल नहीं जाना है, फिलहाल तो जा रहे हैं पूर्वा वाटरफॉल, वहां से घूम के आएंगे। उसके बाद फिर देखते हैं क्या होता है गाइस। सबसे आगे निकलता हूँ, सबसे आगे। गाइस, हमें कुछ 4 रैंडम लड़कियां मिली है और हमारे ग्रुप के लौंडों को देखो, एकदम चिपके जा रहे, चिपके जा रहे। हम अपन तो ब्लॉगर है, अपन सब बताते हैं, लेकिन अपन ये लौंडियाबाजी में है नहीं, इसलिए अपन सब पीछे चल रहे हैं। बाकी वो लोग आगे चल रहे हैं, आगे चल रहे, दिखाओ आपको। 2 मिनट रुको। मजा नहीं आता ऐसे, क्या अपने भी घर घर में बहन बेटी, इसलिए अपन छेड़ते नहीं है क्या। अपन प्यार मोहब्बत से चलो, कोई दिक्कत नहीं, अपन घूमते जा रहे यार हैं। सबको फ्रीडम है यार, सबको घूमने का, सबको हक है। इसीलिए अपन क्या, अपन किसी को डिस्टर्ब नहीं कर सकते हैं। वो भी कहीं घूमने जा रही होगी यार, तो अपन छेड़खानी नहीं कर सकते ना। अगर ब्लॉग देख रहे हो तो लड़कियों गलत मत समझना, क्योंकि मैं क्या गलत पता नहीं हूँ। शायद वो लोग भी ब्लॉग देखे हमारा। तभी हमारे बसावन मामा। बाकी देख लो, ये देखो जो लड़कियां मिली थी ना हमें, ये नाव में घूम रहे हैं और जितने लौंडे हैं हमारे पास सब पीछे पड़े। ये देखो बोल रहे पूरी नाव बुक करने का बोल रही है। लौंडे के चक्कर में पूरी नाव बुक करने का बोल रहे। फालतू का काम है गाइस ये सब यार। अभी बोल दूंगा खर्चा कर लो 100-200 भाई, पैसे नहीं। सो गाइस, अभी हम माए बसान मामा इधर दर्शन करेंगे, फिर उसके बाद जाएंगे पूर्वा फॉल, फिर उसके बाद चचाई कूड़ा। देखो ये 4 लड़कियां थी, ये जो मैं झूम करके दिखा रहा हूँ ना, ये 4 लड़कियां थी। अरे बाकी पूरे लौंडे पीछे पड़े, मुझे और इसको छोड़ के, इसको छोड़ के और मुझे छोड़ के, बाकी पूरा लौंडे पीछे पड़े। ये जो बीच में हनुमान जी दिख रहे हैं ना, वहाँ पे पता है एक मंदिर बनी। वो पानी इतना है कि थोड़े से मतलब दिख रहे बजरंगबली, बाकी पूरे डूबे हुए हैं। वहाँ पे एक मंदिर बनी छोटी सी, पता है। बाकी चलते हैं पूर्वा फॉल, जो आपको रीवा का सबसे बड़ा वाटरफॉल दिखाने वाला हूँ। तो
चलते फिर मिलते आपको बढ़िया। फिलहाल तो इनका अभी कोई प्लान ही नहीं है किधर जाना किधर नहीं जाना। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं पूरा वाटरफॉल, आपको दिखाता हूँ पूरा वाटरफॉल कैसे है। अबे हाँ यहाँ पता है भाई, रीवा में मैं पहली बार देखूँ पैराग्लाइडिंग हो रही है, वो भी 1800 रुपये में। हमने बोला पोचंकी जाना है हमें उनने बोला परमानेंट हवा में टक जाओगे, जियो का नेटवर्क है पूरा। हमने बोला जियो का नेटवर्क नहीं चाहिए, एयरटेल का चाहिए। 5G की स्पीड में। मैं आपको दिखा रहा हूँ रीवा का सबसे बड़ा वाटरफॉल, पूर्वा वाटरफॉल, ठीक है। ये यार नीचे रेमबो बना और हवा भी आ रही है पानी तो। सो गाइस हम आ चुके हैं अभी चचाई वाटरफॉल। गाइस ये है चचाई वाटरफॉल। सो गाइस अभी हम जा रहे हैं नीचे चचाई कूड़ा के नीचे। यार लागत है कि न पहुंच पाऊं। अरे चलो गाइस सरप्राइज होने वाला है ये। सरप्राइज अटैक मिलेगा भाई में लगता है ना भाई। अभी सरप्राइज अमेजन के जंगल में आ गए हैं गाइस। अमेजन वही अमेजन। अमेजोन के जंगल में कोई बच के नहीं निकल पाया, लेकिन अभी हम जा रहे हैं। हम लोगों को 10 आदमियों का ग्रुप है। अब 10 में से कौन कौन निकलता है वो ब्लॉक के लास्ट में ही पता चलेगा। फिलहाल तो अभी नीचे जा रहे हैं हम लोग। लास्ट में जितने लोग दिखेंगे मान लो वही पर बचे। ये भी सही है। ये देखो हम लोग इधर ऐसे जा रहे हैं। मेन इधर है देखो, मेन ये हम लोग गाइस हम लोग कम से कम नहीं तो 2000 फीट नीचे जा रहे हैं। 2000 फीट आप लोगों के लिए मीटर नीचे, ताकि आप लोग, जरूरी तो नहीं कि सब रीवा से ही है, दूर दूर से भी लोग देखते हैं हमारे वीडियो को, तो कम से कम तो देख पाएंगे कि हमारा रीवा कितना खूबसूरत है। वैसे मध्य प्रदेश जैसी खूबसूरती पूरे इंडिया में कहीं नहीं है भाई। मध्य प्रदेश तो इंडिया में है ना। लोग यहाँ के लोग यहाँ से जंगल से लकड़ी काट के ले जाते गाइस, इतना ऊपर चढ़ा के। अभी जब हम लोग ऊपर थे तो 3-4 आदमी लेके गए हैं, 3-3 गट्ठल। गाइस अभी उतरने में इतनी मेहनत लग रही तो चढ़ने में कितनी मेहनत लगेगी भी। सो गाइस डायरेक्ट आपको मिलते हैं नीचे। गाइस ये चेक करो, मैन वर्सेस वाइल्ड। गाइस चलते नीचे क्योंकि यहाँ अपन कैमरा नहीं पकड़ पाएंगे। यहाँ अपन कैमरा नहीं पकड़ पाएंगे। गाइस ये यहाँ बैठने की थोड़ा रेस्ट लेने की जगह है। हाँ थोड़ा रेस्ट लेने के लिए, ताकि वहाँ आप हम आधी दूर तक आ गए हैं, ठीक है। अभी आधी और जाना है, इतना ही जाना है जितना अपन आए हैं। ये बाकी हम लोग के दोस्त लोग आ रहे हैं। तो यहाँ हम लोग तो कोई बैठेंगे, थोड़ा यहाँ रेस्ट करेंगे। उसके बाद अपन जाएंगे नीचे, फिर आपको दिखाते हैं नीचे का तालाब। इधर भी थोड़ा कैमरा। हाय गाइस, वेलकम टू बैक माय न्यू ब्लॉग। आज हम आए चचाई वाटरफॉल। अभी हम जा रहे हैं पानी के अंदर। फोन रख देते हैं, बाकी ये देख लो इधर के है। मिलते हैं आपको नहाने के बाद, क्योंकि फोन लेके नहीं आ सकते, अगर गिर गिर गया तो फिर पानी भी ऐसा है गहरा बहुत है तो मिलेगा नहीं। चलते नहाते फिर मिलते हैं आपको। सो गाइस तो हम नहा के निकल चुके हैं। अरे नहीं भाई नहाया भाई, पूरे बाल वाल देख लो भाई। नहाया मड़िया नहाया हूँ, चश्मा लगाया हूँ और पैदल पैदल अब ऊपर चढ़ेंगे। ऊपर मत देख रहा कहाँ जाना है, वहाँ जाना है। कितने फीट नीचे है अपन? 2000 फीट नीचे पैदल आए। फिर पूरा हाईवे है। क्या भटक गए। हेलो गाइस तो हम लोग यहाँ आप देख सकते हैं कैसे जा रहे हैं। मजा तो आया गाइस, रास्ता थोड़ी कठिन है लेकिन मजा बहुत आया। रास्ता पूरा हाईवे है, गाड़ी नहीं ला सकते थे इधर पे। ये लोग चढ़ रहे हैं ऐसे, तो आप लोग देख सकते हैं इतना देख सकते हैं क्योंकि आप अंदर नहीं हो। ऐसे ऐसे रास्ता है, बड़ी कठिनाई भरी, लेकिन कहते हैं ना मेहनत का फल मीठा होता है। आ गया आसानी से थोड़ा। कुछ लोग तो बैठ चुके हैं गाइस। चलो ये नीचे कभी जहरीला, लेकिन इनका जहर बहुत होता है। सो फाइनली गाइस हम लोग ऊपर आ गए। इतना संघर्ष करने के बाद थक गए बे, एकदम ऐसे लग रहा लेग वेग मार दिया हूँ, बहुत गंदा दर्द हो रहा है। सो गाइस तो हमें घर आते आते हो गई है शाम। लोग यहाँ अभी शाम को पहुंचे हैं। कितना बज गया? 7 बजने वाला। 7 बजने वाला है, 15 मिनट बाद। तो बहुत मजा आएगा। इस पूरा दिन हम लोग आज घूमे, सुबह से लेके शाम तक। अभी आपके सामने जा रहे हैं हम लोग, घर पहुंचे भी नहीं है, अभी 2 किलोमीटर घर है हमारा। बाकी नितिन भाई कुछ बोलना चाह रहा है। अरे यार भूख बहुत लगी यार। भूख के भूख भूख लगी यार, बहुत तेज भूख सही में यार बहुत तेज लगी है। ज्यादा पैसा था नहीं हमारे पास, लो बजट में हमारा जो घूमना फिरना था। बाकी तो सबसे ज्यादा पैसा गया पेट्रोल में। पेट्रोल में भगा रहे हैं साला 100 120 की स्पीड, तो भाई तेल तो पीना तय है। तो बहुत मजा आई,
बाकी अभी घर पहुंचने में ज़्यादा 10 से 15 मिनट लगेगा, हम लोग घर पहुंच जाएंगे। तो आई होप आपको ब्लॉग पसंद आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे, अभी के लिए इतना ही, एंजॉय करो। चलो ठीक है गाइस, टाटा बाय बाय।